दोस्तों, अगर आपको सर्दी जुकाम खांसी बुखार बहुत ज़्यादा परेशान करता है, कुछ दिन आराम रहता है फिर दोबारा होने लगता है, तो मैं आपको बता दूं, आप ये एक दवा नोट डाउन जरूर कर लें। आपको ये दवा अपने घर में रखनी चाहिए। जब भी आपको ये प्रॉब्लम हो आप ये दवा यूज़ करें। इसका नाम है चेस्ट एंड कोल्ड टैबलेट। चेस्ट एंड कोल्ड टैबलेट की वीडियो अगर आपने नहीं देखी है तो आप आई बटन पे जाके दे सकते हो, या फिर आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उस वीडियो का लिंक मिल जाएगा, उस पर क्लिक करके भी देख सकते हो। ये दवा अपने पास ज़रूर रखें, बहुत ही इंपॉर्टेंट दवा है ये। धन्यवाद।